Hi, and welcome to Headspace. So no matter what's going on in your life right now, no matter how many thoughts are racing around your mind, no matter how the body's feeling, just take a moment to sit down and take a big deep breath, breathing in through the nose and out through the mouth. As you breathe in, a sense of taking in fresh air, the lungs expanding. As you breathe out, a sense of letting go of any stress in the body, in the mind, just feeling the muscles soften and relax. And close your eyes if you'd like to, one more, breathing deeply in through the nose and out through the mouth. And just take a moment to pause, allow the thoughts to come and go. And then just gently opening the eyes again. A very good morning to all of you. Today we are back to our chapter, lesson 3, Let Us Play. In the previous class, we have done about leisure, that it means free time. We did about various things that we do in leisure time. Then we also did types of games. There are two types of games, individual games and team games. There are some examples of both. Now, in today's class, we are going to see the differentiation between both. What is the difference between individual games and team games? Let's see. Individual games. These are the games in which a player plays alone or against another player. Individual, matlab aise games jisme ya to insaan akele khelta hai ya fir kisi प्लेयर के अगेंस्ट खेलता है, मतलब दो टीम्स होंगी, दो या दो से भी ज़्यादा टीम्स हो सकती है, बट हर टीम में सिर्फ एक प्लेयर होता है. फॉर एग्जांपल चेस, एज यू नो दैट इन चेस देर आर टू प्लेयर्स ओनली एंड एट ईच साइड यू विल फाइंड जस्ट वन इंडिविजुअल. सेकंड वी हैव टीम गेम्स. दीज आर द गेम्स इन विच अ ग्रुप ऑफ प्लेयर्स प्ले अगेंस्ट अनदर ग्रुप. ये वो गेम्स होते हैं जिसके अंदर एक टीम में पूरा ग्रुप होता है और दूसरी टीम में भी पूरा ग्रुप होता है. इंडिविजुअल गेम्स में अगर हम एग्जांपल लें फॉर चेस, देन वी नो दैट देयर आर टू टीम्स, राइट? और टीम ए में सिर्फ एक इंडिविजुअल होता है एंड टीम बी में भी सिर्फ एक इंडिविजुअल होता है एंड बोथ ऑफ देम प्ले चेस अगेंस्ट ईच अदर. Whereas when we look at team games, so let's take example of cricket. You know that in team India versus Pakistan, India ki team mein sirf ek player to game nahi khelta na. It is a team game. That's why India ki puri team hoti hai. There are many individuals, bahut sare log ek saath group par aake, they form a team, Team India, and they are playing against another team, that is Team Pakistan. So that is the basic difference between individual game and team games. Isme only an individual is playing and in this group is playing against another group. Then there are few examples of individual and team games. Now the main differentiation is the number of players that vary. Individual game mein there is just one person on each side, whereas in team games the number of players vary according to the game. For example, football or cricket mein har team mein 11 log hote hain and volleyball mein 6. Okay, so that is about a difference between individual and team game. Now when we are playing games in a team, it is very important that we feel togetherness with our team. हम एक साथ अपनी टीम के लिए वी फील दैट बिलोंगिंगनेस दैट वी बिलोंग टू अ सर्टेन टीम. इफ इन इंडियन क्रिकेट टीम दे डोंट फील लाइक दे आर प्लेइंग फॉर द टीम, सो विल वी विन द मैच? नो, राइट? सो दैट फीलिंग ऑफ बिलोंगिंगनेस इज कॉल्ड टीम स्पिरिट. वॉट इज टीम स्पिरिट? द फीलिंग ऑफ बिलोंगिंग टूगेदर इन अ टीम. जब हम किसी टीम के मेंबर होते हैं एंड वी फील दैट हम इस टीम में बिलोंग करते हैं और ये पूरी हमारी टीम है, देन दैट फीलिंग इज कॉल्ड टीम स्पिरिट.
For example, you are a member of 5th A, B or C, whichever section you are in. Then you feel a belonging towards your class. Kya puri, aapki puri class ek saath hai, you are a member of that. And just imagine that you have a bulletin board competition. You have to decorate your bulletin board, notice board. And whichever class will win, then they will, whichever class will have the best bulletin board, they will win. Right? अब आपको अपना क्लास का बुलेटिन बोर्ड सबसे अच्छा करने के लिए, डेकोरेट करने के लिए व्हाट यू नीड, फर्स्टली यू नीड टीम स्पिरिट कि ये पूरी क्लास आपकी है एंड ऑल ऑफ यू ऑल टुगेदर हैव टू विन द गेम, राइट? देन व्हाट इज़ द इम्पोर्टेंस ऑफ दैट टीम स्पिरिट? एज अ टीम यू विल बी लाइक फैमिली. जैसे आपकी क्लास में व्हेन यू विल फील ये पूरी क्लास मेरी है, यू विल फील लाइक इट्स योर ओन फैमिली. देन ऑल ऑफ यू विल वर्क क्लोजली. आप सब एक साथ मिलकर एज अ टीम यू विल विन विल पार्टिसिपेट टुगेदर. एंड व्हाई डू वी प्ले टुगेदर? सो दैट द होल टीम कैन विन. आप सिर्फ अपनी इंडिविजुअल परफॉर्मेंस पे कंसंट्रेट नहीं करते. यू डोंट वॉन्ट दैट फिफ्थ ए में से only you get the prize, but you want that your whole class wins, right? Then team spirit is important so that you don't fight. Also, all the members in a team will feel equal. For example, while decorating the class bulletin board, one of you might be in good in drawing, another one might be good in sketching, किसी की writing अच्छी होगी. So you will make the articles accordingly. And for some, ज़रूरी नहीं है कि सब artistic हों. So what will they do? They will help in putting up the articles. So all of you will feel equal and will give equal contribution in winning, right? All of you will cooperate with each other. Now, why do we need this team spirit? Team spirit is needed to win. अगर आपके पास team spirit नहीं होगी, then you cannot win. And what is team spirit? It is the feeling of belonging together. Now when you, so whenever we are playing a game, you always see that there is a team leader who is heading the game, right? For example, अगर हम cricket का भी game देखेंगे, we have team captain, right? Even in football and all other games. अगर आप अपने class के bulletin board की ही बात करें, then you will also need a bulletin board in charge. Why? Because he or she is going to decide कौन सारे articles put up करेगा, who is going to make the border, who is going to make the paintings, sketches, right? So we always need a team leader. Now who is a team leader or a team captain? He is the head of the team. The head of the team is called a team leader or team captain. Now what is the importance of a team leader? Firstly, the team leader directs all players. वो direct करते हैं कि कौन क्या काम करेगा. जैसे कि bulletin board वाले example में मैंने आपको बताया. Then he makes the plan. In this case, how they are going to make a plan? Firstly, you may decide the theme, that किस theme पे आप अपना bulletin board decorate करेंगे. It could be Diwali, it could be Earth Day, whatever you like, right? Then the team leader, your bulletin board in charge, they are going to direct all the students कौन क्या articles बनाएगा, राइट? जिसकी ड्राइंग अच्छी होगी उनसे स्केचेस पेंटिंग्स बनवाएंगे, जिनकी राइटिंग अच्छी होगी उनसे हेडिंग्स लिखवाएंगे. नाउ व्हाई पीपल अपॉइंट हिम एज टीम लीडर? बिकॉज ऑल द प्लेयर्स आर दे ट्रस्ट द टीम लीडर. सो दीज आर द इम्पोर्टेंस ऑफ टीम लीडर. नेक्स्ट वी हैव, नाउ वी आर गोइंग टू सी दैट्स नेक्स्ट टॉपिक, प्लेइंग टुगेदर. In schools and neighborhoods, girls and boys usually play together. आपने आपके स्कूल में और आप जब अपने नेबरहुड में खेलते हैं तो गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों साथ मिलके खेलते हैं, राइट? एंड बट एट नेशनल लेवल एंड इंटरनेशनल लेवल देर आर
सेपरेट टीम फॉर वुमेन एंड मेन फॉर ऑल स्पोर्ट्स. नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे जब गेम्स खेले जाते हैं तो उसके अंदर मेन की अलग टीम होती है, वुमेन की अलग टीम होती है मोस्टली. फॉर एग्जांपल जब हम क्रिकेट देखते हैं, सो यू हैव ऑफन सीन दैट जो क्रिकेट है उसके अंदर सब मेन होते हैं, राइट? बट एक फीमेल क्रिकेट टीम भी है. इफ़ यू हैव नो आइडिया अबाउट दैट, प्लीज़ फाइंड इट आउट. देर इज़ वन इंडियन फीमेल क्रिकेट टीम एज वेल. अगर हम हॉकी भी देखेंगे तो उसमें मेन हॉकी टीम अलग है और फीमेल हॉकी टीम अलग होती है. हाउएवर देर आर सम स्पोर्ट्स जिसके अंदर बोथ मेन एंड वुमेन दे प्ले टुगेदर एज अ टीम, एंड दैट टाइप ऑफ स्पोर्ट इज कॉल्ड मिक्सड डबल्स. वॉट इज मिक्सड डबल्स? स्पोर्ट्स इन विच बोथ मैन एंड वुमेन प्ले टुगेदर एज अ टीम उसे कहते हैं मिक्सड डबल्स, जिसमें मैन और वुमेन दोनों एक साथ टीम बनकर खेलते हैं, वो होते हैं मिक्सड डबल्स, जैसे कि टेनिस और बैडमिंटन. फॉर एग्जाम्पल जैसे इफ यू सी क्रिकेट, जब आप टीवी पे क्रिकेट देखते हो यू सी दैट ऑल आर मेल, राइट? उसमें कोई भी फीमेल नहीं होती. सो दैट इज सिंगल्स. बट हियर वी आर टॉकिंग अबाउट मिक्स डबल्स जिसमें बोथ मैन एंड वुमेन बोथ ऑफ देम आर प्लेइंग टुगेदर. और ये मिक्स डबल्स वाले कौन से गेम्स होते हैं? टेनिस एंड बैडमिंटन. Now we are going to move to our next topic, that is local games. What are local games? Some games are unique to some places. They are not played anywhere else. These games are local games of that place. अब इसका मतलब क्या हुआ? Local games, यहाँ पर हम locality की बात कर रहे हैं. Locality मतलब area, किसी जगह की बात कर रहे हैं. Okay? So कुछ गेम्स कुछ स्पेसिफिक जगह ही खेले जाते हैं, राइट? वो वहाँ के यूनिक मतलब स्पेशल, राइट? सो सम गेम्स आर स्पेशल टू सर्टेन प्लेस. वो सिर्फ उसी ही जगह पर खेले जाते हैं और वर्ल्ड में ज़्यादा जगह पर नहीं खेले जाते. दीज काइंड ऑफ गेम्स विल बी कॉल्ड लोकल गेम्स, राइट? फॉर एग्जांपल अगर हम बात करेंगे कुंफू की, तो आपको कौन सी कंट्रीज़ याद आएंगी? आपको एशियन कंट्रीज़ याद आएंगी ना, जापान, चाइना, है ना? इफ़ यू टॉक अबाउट जूडो कराटे, राइट? सो वी नो दैट दीज आर द गेम्स दैट आर मोस्टली प्लेड देयर, राइट? इंडिया में इतना नहीं है, इंडियन ओरिजिन नहीं है. इफ़ यू टॉक अबाउट सो These games are called local games, right? कि वो सिर्फ उसी जगह मेनली खेले जाते हैं और कहीं ज़्यादा नहीं खेले जाते. वो उस जगह के local games है. local यहाँ पर locality की बात हो रही है, उस area की, उस जगह की बात हो रही है. ऐसा कोई game जो सिर्फ उस specific जगह ही, certain part of किसी city में ही, किसी state में ही या फिर किसी country में ही खेला जाता है और बाकी जगह ज़्यादा popular नहीं है, बाकी जगह नहीं खेला जाता, उसे हम कहते हैं local game. इंडिया के भी कुछ local games हैं, हम देखते हैं. First is Vallamkali, that is boat race that is played in Kerala. Then we have पतंगबाजी, kite flying, पतंग उड़ाना. Then we have तीरंदाजी. Then we have मलखम. Then we have कबड्डी. अब ये एक एक गेम मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूँगी. First we have वलमकली.
एक खिलाड़ी को पॉइंट मिला है। और ये 180 लाइव हार्ट रेट अब तो इसकी धड़कने बढ़ रही है रोहित की। मुकाबले का समय नजदीक आ रहा है, तूफानी सुपर रेड बेंगलुरु बुल्स के कैप्टन रोहित कुमार ने कर दी है। सुपर टैकल का मौका है, पटना आज दो सुपर टैकल कर चुकी है और ये एक और सुपर टैकल, दो पॉइंट पटना को। Now we are going to start with our next topic, that is local martial arts. What is martial arts? Sports that also help in self-defense are called martial arts. जो कोई भी स्पोर्ट्स जो हमारे को सेल्फ डिफेंस में भी हेल्प करता है उसे क्या कहते हैं? मार्शल आर्ट्स। मार्शल आर्ट्स में आपने मेनली जूडो कराटे के बारे में सुना होगा, राइट? बट वी हैव सम लोकल मार्शल आर्ट्स एज वेल जो इंडिया के ही फेमस हैं। लेट्स सो वी हैव वेरियस मार्शल आर्ट फॉर्म्स इन इंडिया लाइक थंगता एंड सरित सरक विच इज़ वेरी पॉपुलर इन मणिपुर। देन वी हैव पहलवानी और कुश्ती जो कि इंडिया के काफ़ी सारे स्टेट्स में पॉपुलर है। देन वी हैव दिस कलरी पयतु that is popular in Kerala, and then we have Silambam that is popular in Tamil Nadu. ये इंडिया के मार्शल ये इंडिया के मार्शल आर्ट फॉर्म्स हैं। Kalaripayattu essentially is a form of warfare. Now, do you know that traditional games and martial arts has changed over time? इतने सालों में changes आए हैं और पहले के games जो थे अब वो games कुछ और बन गए हैं। जैसे कि पहले boat racing होता था, जैसे हमने केरला का वलमकली करा, that is boat racing, जिसके अंदर there is huge long boat जिसमें 60 people row the boat, वो boat चलाते हैं। सो पहले के टाइम पे बोट रेसिंग होती थी, इन मॉडर्न टाइम्स इट इज़ कॉल्ड रोइंग। आपने देखा होगा दैट पीपल रो बोट्स, इन आपने टीवी पे कभी देखा होगा दैट दीज ट्रैवलर्स एक्सप्लोरर्स दे रो बोट्स, राइट? देन पहले के टाइम पे पहलवानी होता था, इन मॉडर्न टाइम्स वी कॉल इट रेसलिंग। ऑल्सो पहले के टाइम पे मार्शल आर्ट्स होता था, इन टूडेज टाइम इट हैज़ चेंज्ड इनटू जूडो एंड कराटे। आई एम नॉट सेइंग कि दोनों सब सेम होते हैं, पहलवानी और रेसलिंग सेम है, दे आर डिफरेंट स्पोर्ट्स बट वो इवॉल्व हो गए हैं। पहलवानी ओवर टाइम रेसलिंग में चेंजेस आकर वो रेसलिंग बन गई है। सो दैट्स हाउ देयर हैव बीन चेंजेस इन आवर ट्रेडिशनल गेम्स एंड मार्शल आर्ट्स ओवर टाइम।